कल रात को 112 डायल पर हमें एक सूचना प्राप्त हुई थी जिसमें एक आदमी ने आरोप लगाया था कि उसके जो पड़ोसी हैं उसके द्वारा ज़ोर ज़ोर से कराटे लिए जा रहे हैं। क्योंकि हम हर 112 सूचना को इक्वल इम्पोर्टेंस देते हैं तो और हमारा रिस्पांस टाइम भी काफ़ी अच्छा है, तो हमारी पुलिस मौके पर पहुंची। मौके पर ये पाया गया कि वहाँ पर दो पक्ष थे जिनके आपस में भी लड़ाई चल रही थी और गाली गलौज कर रहे थे। जब उनसे उक्त सूचना के बारे में जानकारी की गई तो ये पता चला, क्योंकि उनका मनमुटाव आपस में रहता है, तो उनके द्वारा एक गलत सूचना दी गई थी। पुलिस कर्मियों ने मौके पर जाकर जो दोनों पक्ष थे उन दोनों के खिलाफ कार्रवाई करके उनको थाने में लाया गया और उनके खिलाफ बीट सूचना दर्ज की गई, जिसकी जांच एक एएसआई द्वारा की जा रही है और जो भी बीट सूचना की जांच चाहिए उसके ऊपर उक्त कार्रवाई की जाएगी।